This is Shashank Jain, co-founder of Vodafone Interiors. Welcome to our property, Gagan Vihar. Come in. I'll show you what we have done for you. So guys, this is a 190 square yard builder floor apartment we have created in Gagan Vihar. It's in East Delhi and we have created still plus 4 floors. The scope of the project was, so we being an architect, interior designer and a turnkey solution provider. So we did the entire property right from scratch. Today I'm going to show you this property, and this consists of 3 bedroom apartment with 1 store, 1 puja unit and a walk-in closet. I'm sure you'll be very excited to see the walk-in closet. 3 bathrooms exclusively made, and all the designs and solutions have been provided by Vodafone. Welcome to our channel, Vodafone. Now I'm going to show you the drawing room of this particular property. So if you see, so this is the space. So we've beautifully designed the center space as a drawing room and the dining area with an open kitchen, and a very beautiful puja unit can be placed inside this niche. And now you see the wall paneling and the TV unit space. So guys, I'll show you the wall paneling and the TV unit space. So this is a TV unit space. You can easily put maybe a 60 inch TV here, and all the wires will be hidden. Nothing will be coming outside and everything will be going inside. So this is a very beautiful TV unit which we have created. The idea is, you can see here, you can keep storage here, and all of this are in soft close fittings. So nothing will be closed and this will be done automatically. So this is an open section unit which we have specifically made for your set-top boxes, maybe your speaker systems or something else. You can place that. All the wires will be hidden inside. So jahan yahan par jo wire hogi, yehi sari wires is wale wire point mein connect ho jayenge. Ye humne ek space create kiya hai for a beautiful vase or maybe a metal element or maybe a floor lamp. Aap yahan par kuch bhi laga sakte hain. Yahan par humne ek point bhi diya hai uske liye. It will look very nice. Isko aap yahan rakh sakte hain. So guys, this is the masterpiece of the apartment where humne isme kya kiya. This is the entire wall panel. आप जनरली देखते हैं बिल्डर्स को या बिल्डर फ्लोर्स में कि वो लोग इसको बिल्कुल भी डेकोरेट नहीं करते हैं और एक बेसिक रॉ बिल्डर फ्लोर की तरह उसको दे देते हैं. वेरस क्योंकि वी आर सेलिंग दिस अपार्टमेंट, दिस इज अवेलेबल टू सेल. आपको अगर इसको खरीदना है तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर्स हैं उस नंबर पर कॉल कर दीजिए. वन ऑफ आर एग्जीक्यूटिव विल एबल टू हेल्प यू. अदरवाइज डायरेक्टली कमेंट बॉक्स में डालिए, आई विल पर्सनली ट्राई टू असिस्ट यू. सो ये पूरा वॉल पैनल हमने देखे हैं आप, एक ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया है विद मिरर आर्ट एंड मार्बल लुक लाइक लैमिनेट. सो इसकी फील बहुत ही सुंदर लग रही है. जैसे हम एंट्री करते हैं, एंट्री के बिल्कुल सामने ये दिखने लगता है. आइए मैं आपको दिखाता हूँ किचन. एक लेडी का हार्ट जहाँ पर रिसाइड करता है, एंड ऑल्सो वेयर शी स्पेंड्स मोस्ट ऑफ हर टाइम. सो दिस इज़ अ वेरी ब्यूटिफुल किचन मेड बाई Vodafone. सो द इंटायर किचन, एवरीथिंग, ऑल द डिज़ाइन बीन डन बाई अस, बाय आवर फैक्ट्री टीम. सो वी हैव अ टर्नकी सॉल्यूशन टीम, हमारी अपनी टीम है, वो सब ये बनाती है. सो दिस इज द किचन गाइज, दिस इज द किचन काउंटर. इसके बहुत सारे पैरामीटर्स हैं. इसको क्वार्ट्स में यूज़ किया जा सकता है. हमने यहाँ पर ग्रेनाइट को यूज़ किया है, विच इज़ अ वेरी ब्यूटिफुल स्टील ग्रे ग्रेनाइट वी हैव यूज्ड. दिस इज़ द हार्डेस्ट स्टोन ऑन द अर्थ. सो नाउ यू सी, यहाँ पर हमने नीचे प्रोफाइल लाइट्स डाली हैं. This is a tile. So this tile will give you that feel of a modern apartment. So क्योंकि इस पूरे apartment की feel modern है, minimal है, हमने इसको greys and blues के tones में ही रखा है. अभी मैं आपको bedrooms दिखाऊंगा, बहुत मज़ा आएगा आपको देखने के लिए. पहले kitchen को देख लीजिए. So guys, these are the lift ups. If you see, these are the auto lift ups. And then these are the soft close fittings. ये हमने push button बनाया है जिससे कि इस पर handle ना लगाना पड़े. जैसे आप इसको push करेंगे खुल जाएगा. उसके बाद ये एक और storage का हमने point दिया है for giving your crockery unit की space. Now consider this guys. ये एक open storage box है जो कि maximum लोग सोचते ही नहीं है. यहाँ पर chimney आएगी, हॉब आएगा. हॉब के बाजू में हमने ये थोड़ा सा स्पेस दिया है जिसके अंदर आप अपने प्लांटर्स, ये भी कुछ और डेकोर के एलिमेंट्स या क्रॉकरी के एलिमेंट्स रख सकते हैं. अगेन ऊपर वही पुश बटन लिफ्ट अप है जो कि आप दबाएंगे तो खुल जाएगा एंड इट विल ओपन अप. ये भी एक लिफ्ट अप है जो हमने दिया है. हमने कोशिश करी है आपको अच्छा स्पेस देने की, आपको ज़्यादा से ज़्यादा सामान रखने की जगह मिले, उसके लिए हमने स्पेस बनाया है.
आइए दोस्तों मैं आपको नीचे की चीज़ें दिखाता हूँ जो इस बॉटम यूनिट में हमने की है। तो ऑल ऑफ दीज आर हेटेक इनोटेक ड्रॉर्स, ये सब सारी सॉफ्ट क्लोज फिटिंग में ड्रॉर्स हैं, आप देख सकते हैं। इसके ऊपर हमने बहुत सुंदर सी रोज गोल्ड प्रोफाइल की हैंडल को प्लेस किया है, हम इसको हैंडललेस किचन भी बोलते हैं, जिसमें ये हैंडल्स अलग से नहीं दिखते हैं। ऑल ऑफ दीज आर बिग इनोटेक ड्रॉर्स, आप देखें यहाँ पर ये सारी हमने सुंदर इनोटेक ड्रॉर्स यूज़ करी हैं। तो हम लोगों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कोई भी नॉन क्वालिटी चीज़ यूज़ करना। हमने सारे ब्रांडेड फिटिंग्स इस अपार्टमेंट में यूज़ करी हैं। आप लाइटिंग देख लीजिए, फिलिप्स की है, फैंस ओरिएंट के हैं, सारी जर्मन फिटिंग्स हैं, एंड देन द सिंक, इवन द सिंक इज ऑल्सो जर्मन। जनरली लोग सिंक में बहुत कॉम्प्रोमाइज करते हैं और एक सस्ता सिंक यूज़ कर लेते हैं। वी हैव प्लेस 16,000-17,000 रुपीज़ डबल बोल सिंक इन द किचन। भले ये बिल्डर फ्लोर अपार्टमेंट है, बट एट हार्ट वी आर डिज़ाइनर्स, वी कैन नॉट गिव यू एनीथिंग लेस देन क्वालिटी। ये एक बहुत अच्छा स्पेस है, आप जनरली लोग इसको भूल जाते हैं, और हमने इसको एक कॉर्नर स्पेस की तरह यूज़ किया है। आप देखें पूरा का पूरा कॉर्नर इस मैकेनिज्म के थ्रू विजिबल है, आप पूरे कॉर्नर में हाथ डाल के कहीं पर भी कुछ भी निकाल सकते हैं और रीयूज़ कर सकते हैं। ये बहुत कम लोग सोचते हैं, जनरली वो कॉर्नर की फिटिंग्स लगा दी जाती हैं पर वो बिल्कुल भी मेंटेनेबल नहीं होती हैं। आप अगर ये फिटिंग लगाएंगे तो ये इजीली मेंटेन हो सकती है। ये गाइज हमने एक वाइन चिलर के लिए या एक क्रॉकरी यूनिट के लिए स्पेस दिया है। इसमें एक लाइट भी अभी आएगी जो कि अभी नहीं लगी है, सो यहाँ पर लाइट ऑन हो जाएगी जैसे ये आप गेट ऑन करेंगे। अगेन ये भी एक स्टोरेज बॉक्स है जो कि काफ़ी, आप देख सकते हैं काफ़ी डीप है, काफ़ी अच्छी स्पेस हमने इसके अंदर दी है। गाइस ये एक सिंक एरिया है जिसके अंदर हमने काफ़ी अच्छा स्पेस दिया है फॉर योर एक्स्ट्रा यूटिलिटीज़, मतलब आपको सोप होल्डर रखना है या कोई और चीज़ रखनी है और नीचे डस्टबिन रखना है, उसके लिए भी काफ़ी अच्छी स्पेस हमने यहाँ पर दी है। दिस इज़ द बॉटल पुल आउट गाइस, ये बॉटल पुल आउट है, ये भी काफ़ी पॉपुलर एलिमेंट है किचन्स का, कि आपको मसालास बॉटल्स वगैरह रखने के लिए काफ़ी हद तक काम आता है। अगेन दिस इज़ थाली बास्केट रखने के लिए हमने जगह दी है, प्लेट रखने के लिए हमने जगह दी है इसके अंदर। अगेन दिस इज़ अ GTBT, ये सिंक के ऊपर का स्पेस है जो कि GTBT को, थाली रखने को, प्लेट रखने को हमने यूज़ किया है। सो नाउ इफ़ यू सी दिस ट्रे कैन ऑल्सो कम आउट, आप जो भी यहाँ पर गीला पानी है वगैरह आप इस ट्रे को बाहर निकाल दीजिए और ये आप एज इट इज़ इसमें गिरा के वापस से इधर लगा सकते हैं, सो दैट आपका कोई भी सामान खराब नहीं होगा। गाइज दिस इज ऑल्सो वन ऑफ अ वेरी ब्यूटिफुल एलिमेंट इन द किचन जिसको मैं टॉल पैंट्री यूनिट बोलता हूँ। सो ये दो शेप्स में आता है, या तो इसको SS पैंट्री यूनिट बना लीजिए या इसको एक वुडन शेप में पैंट्री यूनिट बना लीजिए। हमने यहाँ पर ये वुडन शेप में पैंट्री यूनिट यूज़ किया है, आप देख सकते हैं कि इसके अंदर इतनी सारी स्पेस आपको एडिशनली मिल जाती है बिकॉज ये वुडन के पैंट्री यूनिट हैं। आप चाहें तो स्टील का भी बना सकते हैं पर वुडन में आपको ज़्यादा सामान रखने की कैपेसिटी मिल जाएगी। मेरा पर्सनल फेवरेट है, मैं काफ़ी लोगों को रिकमेंड करता हूँ, बाकी आपकी मर्जी आपको क्या लगाना है। ये हमने कुछ ओपन शेल्व्स बनाए हैं जस्ट फॉर द डेकोर। आप सोचेंगे यार किचन में कौन डेकोर लगाता है, हम एक अच्छा मॉडर्न अपार्टमेंट बना रहे हैं, वी आर ट्राइंग टू गिव यू गुड फील। सो हमने यहाँ पर कुछ कुछ डेकोर रखने के लिए, कुछ कुछ सामान रखने के लिए, प्लांट्स रखने के लिए हमने जगह बनाई है। आइए दोस्तों मैं आपको पूजा का स्पेस दिखाता हूँ कि पूजा यूनिट कैसे बनेगा। ये सिर्फ स्पेस है, हमने बनाया नहीं है बिकॉज आई डोंट नॉट नो कौन इसको बाय करेगा, मे बी विच रिलीजन ही विल बिलोंग टू। सो दैट इज़ आई वी हैव क्रिएटेड ब्यूटिफुल स्पेस, सो इफ यू गो इन टू दिस स्पेस, दिस इज़ अ ब्यूटिफुल स्पेस फॉर द पूजा यूनिट। तो यहाँ पर एक अच्छा सा पूजा यूनिट लगा सकते हैं हमने, ऊपर की इसकी फॉल सीलिंग भी बहुत ही कोजी अच्छी फील की बनाई है। गाइस अच्छा मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया, मैं अब बता देता हूँ कि हमने इस पूरे अपार्टमेंट में ग्रे विलियम्स नाम का इटालियन मार्बल यूज़ किया है। आप अगर अभी देख रहे हैं स्क्रीन पे तो नीचे पूरे इटालियन की लुक एंड फील आपको मिल जाएगी कि ये एक अच्छा ग्रे इटालियन मार्बल है। लोग बेज मार्बल्स, क्रीम मार्बल्स भी यूज़ कर सकते हैं, हमने ग्रे यूज़ किया है बिकॉज अल्टीमेटली द अपार्टमेंट फील इज़ प्रिटी मॉडर्न। तो ये पूरा लाइट ग्रे कलर में, ओलंपस ग्रे कलर में, ग्रे विलियम के कलर में आता है। आइए दोस्तों मैं आपको मास्टर बेडरूम दिखाता हूँ इस अपार्टमेंट का। इस मास्टर बेडरूम का साइज़ भी मैं आपको सब डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैं सारी प्रॉपर्टी का लेआउट भी इस टीवी कमर्शियल, इस वीडियो के अंदर डाल दूंगा, आप देख लीजिएगा। आप देख सकते हैं कि हमने इसको पूरा इंटीरियर्स करके हम लोग दे रहे हैं, सो अनलाइक अदर बिल्डर्स वी फेल्ट कि अगर हम इंटीरियर्स कर देंगे तो लोगों को ज़्यादा अच्छा लगेगा और ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। हमने पीछे वॉलपेपर्स और ये बेड के पीछे एक अच्छी क्विल्ट
स्टिंग का मॉडल बना दिया है सो दैट इट लुक्स नाइसर, अच्छा लगे। ये पूरी एक वेलवेट की क्विल्ट है हमने जो पीछे कराई है, पर्पस है ये एंड टू एंड क्विल्ट का, इसलिए कि ये रूम और बड़ा लगे। तो जितनी अच्छी क्विल्ट लगेगी उतना ही अच्छा रूम भी लगेगा। सो दिस इज़ द बेड, इट्स अ बॉक्स स्टोरेज बेड गाइस, ये पूरा एक बॉक्स स्टोरेज बेड आप देख सकते हैं इसके अंदर, और हमने हाइड्रोलिक पिस्टन्स भी इसके अंदर लगाए हैं एंड इट्स फुल लैमिनेटेड इनसाइड। सो गाइज आई एम नाउ शोइंग यू द मास्टर बाथरूम, जो मास्टर बेडरूम में अभी हमने देखा, अब ये मास्टर बाथरूम में दिखा रहा हूँ। अगेन इसका दरवाज़ा देखिए, बहुत ही खूबसूरत तरीके से जो अंदर घर के इंटीरियर है उसी को मैप करते हुए बनाया गया है। इसके अंदर हमने ये बाथरूम की फील बनाई, आप देख सकते हैं। इसकी लुक पूरी हमने इटालियन मार्बल की लुक एंड फील दिया है। अगेन द फिटिंग आर कम्प्लीटली कोलर, आपका वॉश बेसिन, आपके टैप्स, आपकी जालीज, आपके शार है, सब कुछ कोलर है, आप देख सकते हैं। बाथरूम के अंदर हमने ग्रे का टोन यूज़ किया है विद अ हिंट ऑफ वाइट, तो जो इसका बॉटम बेस है वो वाइट है, वेर एज जो इसके बाथरूम के वॉल्स हैं वो सारा ग्रे है। सो ये एक बालकनी है, अच्छी खासी बालकनी है, विच इज़ अ गुड बालकनी, एंड आगे बाजू बाजू का एरिया आप देख सकते हैं। सो कम ऑन गाइज, नाउ आई विल टेक यू टू द किड्स बेडरूम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बेडरूम है आपके बच्चों के लिए, आइए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक छोटा सा क्वीन बेड डाला है 5x6 का, यानी कि अच्छा सा क्विल्ट उसके बैकग्राउंड में किया है मैचिंग टू द डेकोर एंड द फील ऑफ द एरिया। सो अभी इस बेड को कम्प्लीटली फिनिश नहीं किया तो इसलिए ये अनफिनिश टोन में दिख रहे हैं, बट ये इसकी वार्डरोब है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अच्छी हमने वार्डरोब बनाई है यहाँ पर एक अच्छी फील के हिसाब से। इसके अंदर भी अलमीरा में काफ़ी बड़ी सामान रखने की जगह है, एंड देन ये तो कम्प्लीट एक बेड, दो साइड टेबल्स एंड एक लो स्टोरेज है। इसका हैंडल भी हमने बहुत खूबसूरत बनाया है जस्ट टू गिव अ बेटर फील एंड अ लुक, तो आप देखें ये भी बहुत सुंदर लग रहा है। अगेन ये कर्टेंस हैं, कर्टेंस को हमने मैच करने के लिए अगेन रूम का मैच किया है विच इज़ न्यूट्रल ग्रीन एंड द ग्रीन कलर्स विद सम हिंट ऑफ ब्लू, ये वही कर्टेंस हैं। ये एक टीवी यूनिट है जो कि कल को एक स्टडी टेबल की तरह भी काम किया जा सकता है, कल को आपको बच्चों को पढ़ना है तो वो यहाँ पर एक लो हाइट स्टडी टेबल की तरह भी बैठ के पढ़ सकते हैं। यहाँ आपको लगता है कि टीवी यूनिट लगाना चाहिए तो आप एक टीवी यूनिट इसमें लगा सकते हैं। इसमें हमने कुछ मोल्डिंग के डिज़ाइंस बनाए हैं टू गिव दैट फुल लाइक जो फील जो है इसकी थोड़ी सी न्यूट्रल देने की कोशिश करी है। वी आर ट्राइंग टू गिव मोर मॉडर्न कंटेम्प्रेरी लुक्स टू दिस पर्टिकुलर रूम, दैट इज़ वाई वी हैव यूज्ड दिस वुडन मोल्डिंग्स। आप यहाँ पर स्विचेस देखिए, इस पूरे घर के स्विचेस हमने ग्रे टोन्स में यूज़ किए हैं, वी आर यूजिंग अ ब्रांड कॉल्ड क्रैबट्री, तो ये हमने उसका एक स्विच मॉडल यूज़ किया है फॉर द एंटायर फील। यहाँ पर हमने एक कर्टेंस लगाए हैं इसको मैच करता हुआ, जो मस्टर्ड और ग्रे की थीम है वही हमने यहाँ पर कर्टेंस में भी रखी। आप देखिए कर्टेंस के पीछे हमने ये स्पेस बनाया है यूटिलिटी बालकनी में जाने का, ये रूम से एक्सेस है इसका कि आपका जो वॉशिंग एरिया है या आपके जो बाकी एलिमेंट्स हैं, आपका यहाँ पर किचन के पीछे भी हमने एक यूटिलिटी एरिया बनाया है फॉर योर एक्स्ट्रा मतलब का बर्तन या वगैरह वगैरह, वो आप यहाँ पर रख सकते हैं। देख रहे हैं पूरा पीछे एक जाल है, एक क्रॉस वेंटिलेशन की अच्छा खासा स्पेस है, आप इसको प्रॉपरली यूज़ कर सकते हैं। अब देखेंगे ये सब हमारे एक्स्ट्रा कंड्यूटेड पाइप्स हैं जो कि टंकी से आ रहे हैं ऊपर, वाटर टैंक से आ रहे हैं, हमने इसको सबको कंसील कर दिया है, कुछ भी बुरा नहीं लगेगा, सब अच्छे लगेंगे देखने के लिए। ये सब किचन के ये जो जितने भी आउटडोर के एसी यूनिट्स हैं वो सब यहाँ आके लग जाएंगे एंड इट विल बी एन इफेक्टिव स्पेस। सो वापस आ जाते हैं मास्टर बेडरूम में, सो जहाँ से हम गए थे बाहर, तो इस स्पेस में आप देखें कि ये एक हिडन डोर है। क्या आप सोच सकते हैं यहाँ पर क्या होगा, मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पर हमने एक वॉक इन क्लोजेट का जगह बनाया है। इस दरवाजे को जब आप खोल देते हैं तो इस दरवाजे के पीछे आपकी ये अलमारी है पूरी मास्टर बेडरूम के लिए, इसीलिए आपको ये रूम और भी बड़ा दिख रहा है। ऑलरेडी ये रूम का साइज़ 13x12 है, बट फिर भी बिकॉज ऑफ द वॉक इन क्लोजेट इट इज़ लुकिंग वेरी नाइस। जब जैसे मैं इसको खोलता हूँ इसकी लाइट भी ऑन हो जाती है एंड इट गिव्स यू अ वेरी 5-star होटलिश फील। इसको बंद कर दीजिए, सॉफ्ट क्लोज ये हिंजेस हैं, बंद हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। इसी के हिसाब से हमने यहाँ पर एक कॉर्नर में स्पेस भी बनाया है, अगर आप देख पाएं विद इन द वॉक इन क्लोजेट, ये कॉर्नर अलमीरा है जो कि ये भी एक काफ़ी अच्छी स्पेस है यूज़ करने के लिए। ये पूरी स्पेस आपको मिल जाती है कॉर्नर की फॉर द एक्स्ट्रा क्लोथ्स। सो गाइस ये एक टीवी यूनिट की स्पेस है यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, सो ये हम अब बंद कर देते हैं। जब आप इसको बंद रखेंगे तो ये पता नहीं लगेगा कि टीवी यूनिट की स्पेस कौन सी है और वॉकिंग क्लोजेट कौन सा है।
तो ये पूरा फील एक जैसा है। और हमने इसको टीवी के लिए लगाया है, आप देख सकते हैं बॉटम में देर इज़ एन ओपन सेक्शन फॉर टीवी के सेट टॉप बॉक्सेस वगैरह के लिए, ये कुछ कुछ सामान रखने के लिए है। यहाँ पर हमने ड्रॉअर बनाया है इसका, और ये एक और कॉमन स्टोरेज सेक्शन है, आप देख सकते हैं। आइए मैं आपको और दूसरे एलिमेंट दिखाता हूँ। सो गाइज, नाउ वी आर गोइंग टू अनदर रूम विच इज ऑल्सो बिग साइज। बिफोर आई गो टू दैट रूम, आप ये वाली स्पेस भी देख लीजिए, ये एक अच्छी हमने एक स्टोरेज की स्पेस बनाई है। चाहे यहाँ पर कल को आप एक स्टडी टेबल लगा लीजिए या आप एक एक्स्ट्रा अलमीरा लगा के इसको बंद कर दीजिए, ये काफ़ी अच्छी स्टोरेज की स्पेस हमने निकाली है इस अपार्टमेंट के अंदर। भले ही इसको आप स्टडी टेबल या कॉफी टेबल या एक वेटिंग एरिया के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। आप देखें ऊपर लाइट्स वगैरह बहुत सुंदर, हमें न्यूट्रल वाइट कलर्स यूज़ करे हैं लाइट्स के, एंड फैंस को भी हमने बहुत अच्छा मेटेलिक टोन दिया है। आइए, बिफोर वी गो इंटू अ रूम, आप एक बार दरवाज़ा भी देख लीजिए। सो दिस इज़ द रूम डोर। सो आप देख रहे हैं इस रूम डोर के ऊपर हमने एक डिको पेंट किया है विद अ मेटल प्रोफाइल। द आइडिया इज़ टू गिव इट अ मोर मॉडर्न लुक। द ग्रे के ऊपर रोज गोल्ड की हमने एक प्रोफाइल देखी, उसकी सुंदरता और बढ़ा दी है। ये सब इसकी चौखट्स हैं टीक वुड की। सो नाउ दिस इज द सेकेंड बेडरूम। वेदर यू कॉल दिस एज अ मास्टर बेडरूम, यू कॉल दिस एज अ पेरेंट्स रूम और एज अ किड्स रूम और अ कपल्स रूम, वट एवर यू कैन कॉल। सो ये हमने पीछे एक अच्छा पैनल क्रिएट किया है। मैं चाहता तो इसके पीछे एक वॉलपेपर भी लगा सकता था, पर आई थॉट टू गिव इट अ मोर लग्जरी फील, तो मैंने पैनल का लुक क्रिएट किया उसकी लग्जरी को एनहांस करने के लिए। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये बेड क्विल्ट है, यहाँ पर दो साइड टेबल्स हैं उसके साथ, और उसके साथ अपने अपने स्विच पॉइंट्स भी हैं। सो दिस इज़ द बेड गाइज, अगेन दिस इज़ अ स्टोरेज बेड, ये बॉक्स स्टोरेज बेड है जिसके अंदर काफ़ी सारा सामान आ सकता है। सो गाइज, अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ ए लेडीज फेवरेट एलिमेंट विच इज़ द वार्डरोब। सो गाइज, दिस इज़ द वार्डरोब, ये हमने एक स्लाइडिंग वार्डरोब बनाया है। सो आप देख सकते हैं इसको, इट्स अ फुल स्लाइडर। आप देखें ये पूरा एक स्टोरेज बॉक्स की तरह, इतनी बड़ी बड़ी दो ड्रॉर्स हैं नीचे, बहुत बड़े बड़े सेक्शन हैं, और ये एक अच्छा स्टोरेज के लिए एलिमेंट हमने बनाया है। दिस इज ऑल्सो स्लाइडर। नाउ दिस इज़ द टीवी यूनिट का स्पेस, आप देखेंगे बहुत अच्छा सा कंसोल काइंड ऑफ यूनिट हमने यहाँ पर बनाया है। इसके अंदर भी काफ़ी अच्छा दिमाग लगाया डिज़ाइन को इन्हांस करने के लिए, क्रिएट करने के लिए, और ये एक अच्छा सा टीवी यूनिट के लिए, बड़े टीवी यूनिट के लिए हमने जगह बनाई। मे बी यहाँ पर आप अपना कुछ वास वगैरह भी रख सकते हैं, और इधर यहाँ पर आप अपना एक बड़ा सा टीवी यूनिट या मे बी होम थिएटर सिस्टम भी लगा सकते हैं। सो गाइज, आई होप आपको हमारा ये पूरा हाउस टूर बहुत अच्छा लगा हो, और आप अपने घर का डिज़ाइन या आर्किटेक्चरल डिज़ाइन या इंटीरियर डिज़ाइन या फुल टर्नकी सॉल्यूशन हमारे साथ कराना चाहते हो तो आप हमारे गिवन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। वन ऑफ आर गाय विल कम्प्लीटली हेल्प यू, और हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे आपका बहुत अच्छा घर बनाने की। सो साइनिंग इट ऑफ, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग इट टिल द एंड। शशांक जैन फ्रॉम को फाउंडर ऑफ वुडोफा इंटीरियर्स, थैंक यू सो मच।